सो हेलो गाइस, अफोर्डेबल प्राइस में हम लोग आज सेटअप करने वाले हैं एक गेमिंग पीसी। तो आइए सबसे पहले चलते हैं हम हमारे डेस्कटॉप सेटअप पे। ठीक है, तो सबसे पहले हम ये देखिए यहाँ पे आ जाते हैं H110 मदरबोर्ड मिल जाता है। सीपीयू का प्राइस तो एकदम ही, इसमें i7 6 जनरेशन का प्रोसेसर, रैम मिल जा रहा है हमको यहाँ पे, और SSD, ग्राफिक कार्ड ले रहे हैं हम 4 GB, कैबिनेट ले लेते, और जो कीबोर्ड माउस और 22 इंच की IPS मॉनिटर हम लोग इधर लेने वाले। सो गाइस, जैसे कि हमने देखा यहाँ पे हमको 32,500 रुपया देना पड़ता है ये सब मटेरियल्स का। यही सब मटेरियल्स आपको मिल सकता है बेस्ट ह्यूज डिस्काउंट में, वो भी दिवाली ऑफर चल रहा है बॉस। दिए हुए नंबर पे आप कांटेक्ट कर सकते हो, बेस्ट ह्यूज डिस्काउंट आप लेके जा सकते हो। थैंक